एक सेकेंड, क्या हम निकाल सकते हैं कि ये जो बॉल बैट्समैन ने मारा वो कौन से स्टैंड में गिरेगा? और कैन वी फाइंड आउट इफ यू आर सिटिंग ऑन द सेवेंथ स्टेप ऑफ द गैलरी विल द बॉल लैंड इन योर हैंड्स? यस वी कैन, वी कैन विद द हेल्प ऑफ फिजिक्स. लेट्स सी हाउ वी कैन. ओके, नमस्कार. सपोज दिस इज द क्रिकेट ग्राउंड, फाइन. On this ground, there is a batsman who is hitting the ball for six. Suppose it is Virendra Sehwag, one of the most biggest six hitters of the entire cricket history. Suppose he is hitting a six. And you have to find out on which number, which stand of the gallery of the stands, the ball will actually land. The only thing given to you is the initial velocity. Let us assume the initial velocity is 35 meter per second. The angle of projection of the ball, that means the moment the ball leaves the bat to the horizon, what angle it is making. Let the angle be 53 degree or 37 degree or 30 degree, whatever it may be, that doesn't matter. We are just taking an example. Fine. And the distance of the batsman from the gallery means the point at which the bat is hitting the ball, from that point the distance from the gallery, let it be D, let it be 110 meter or something else. So if you know the distance of the batsman from the gallery, you know the inclination with which the ball hits the bat and leaves the bat, with what velocity also that is known. And you know the dimensions of the steps of the gallery. Suppose each of these steps is 1 meter high and 1 meter width. Like, you understood? The height of each stand is 1 meter and the width of each stand is 1 meter. So like this, 1 meter, 1 meter each. तो 1 meter तो काफ़ी जगह है एक जन को बैठने के लिए. तो ऐसा है, तो पूछा है कि कौन सा स्टेप पे गिरेगा. कैन वी डू दैट? यस वी कैन. हाउ विल वी अप्रोच दिस क्वेश्चन? देखो, प्रोजेक्टाइल में मैंने पढ़ाया था पहले कि कैसे उसके पैरामीटर्स निकाला था. तो कोई भी पॉइंट पे अलॉन्ग इट्स ट्रैजेक्टरी एट एनी पॉइंट वी कैन फाइंड द एक्स, दैट मीन्स द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन कंपेरिजन टू द वर्टिकल डिस्टेंस ट्रेवल्ड. लाइक दिस इज द वाई एंड दिस इज द एक्स. सो एट एनी पॉइंट हाउ डिड वी कैलकुलेट? I'll just remind you in a fraction of minutes. Let us remind ourselves. If at any point the ball is traveling and the horizontal distance is x, that means this u is resolved into two components, u cos theta and u sin theta. This u cos theta is responsible to make it go further, u sin theta is responsible to provide it with elevation. U sin theta ke wajah se ball ऊंचा आता है और यू कॉस थीटा की वजह से बॉल आगे जाता है. ठीक है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन, लीनियर मोशन दोनों का कॉम्बिनेशन होकर तो मोशन इन ए प्लेन अराइजेस, राइट. सो हाउ विल वी फाइंड आउट? लेट्स फाइंड आउट. थोड़ा सा रिकैप करते हैं. अगर एट सम पॉइंट टी, लेट द टाइम टेकन टू रीच दिस पॉइंट बी टी. सो एट सम पॉइंट टी, इफ द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज एक्स, एक्स विल बी गिवन एज यू कॉस थीटा into t. Why? Because along the horizontal direction there is no acceleration, neglecting the air friction. Air friction होता है, उसको हम neglect करते हैं. ठीक है, लेकिन along the y direction there is gravity. Ball को हमेशा नीचे खींचता हुआ 9.8 meter per second squares है एक acceleration नीचे gravity ball को हर second, every moment it is pulling it downwards, right? So acceleration in on the y direction is minus g. वो तो हो गए, बिकॉज वाई माइनस, बिकॉज इट इज अपोजिंग टू इट्स मोशन ऑफ यू नो गोइंग अपवर्ड्स. तो अपवर्ड मोशन के खिलाफ है इसीलिए माइनस जी है. तो एक्स इज इक्वल टू यू कॉस थीटा टी इज द इक्वेशन फॉर यूनिफॉर्म मोशन अलॉन्ग एक्स डायरेक्शन, बिकॉज देर इज नो एक्सेलरेशन. सो डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इन टू टाइम. हाफ ए टी स्क्वायर वाला टर्म जीरो हो गया. और वैसे ही वाई हम निकालें तो क्या हो जाएगा? वाई में लेकिन एक्सेलरेशन है, तो वाई क्या होगा? थोड़ा बड़ा लिखते हैं. वाई विल बी यू टी यू वाई टी माइनस हाफ जी टी स्क्वायर. तो y इज गिवन एज यू साइन थीटा. देखो, y डायरेक्शन में कॉम्पोनेंट क्या है? यू साइन थीटा, जो उसको ऊपर ले रहा है.
तो u sin थीटा इंटू टी माइनस हाफ जी टी स्क्वायर। तब इस टी की जगह यहाँ से x बाई यू कॉस थीटा हम डाले थे लास्ट वीडियोज में, वी हैड सीन, इफ यू गो बैक एंड सी यू कैन फाइंड। सो u sin थीटा इंटू u x बाई u कॉस थीटा करेंगे तो ये हो जाएगा क्या, u u u तो कैंसिल हो जाएगा। देखो यहाँ पे u sin थीटा है और यहाँ पे x बाई u कॉस थीटा, तो क्या हो जाएगा, u कैंसिल हो जाएगा, sin थीटा बाई cos थीटा tan थीटा हो जाएगा, तो ये रह जाएगा बस x tan थीटा माइनस, यहाँ पे लिखता हूँ बड़ा जगह कर लिया, तो माइनस हाफ जी इंटू टी स्क्वायर। वट इज टी, एक्स बाई यू स्क्वायर मीन्स एक्स स्क्वायर बाई यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, और वी कैन से वाई इज इक्वल टू एक्स टैन थीटा माइनस वन बाई टू यू स्क्वायर जी एक्स स्क्वायर बाई कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, सो दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर रिलेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए प्रोजेक्टाइल एंड द वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए प्रोजेक्टाइल। यहाँ से मिलता है, मतलब यहाँ पे x डालोगे तो उसका कॉरेस्पॉन्डिंग y आएगा कोई भी टाइम t पे। ठीक है, तो ये रिलेशन फॉलो करके ये पाथ होता है। सो हमने दिखाया था कि ये प्रोजेक्टाइल मोशन है क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल x है और y है, तो y इज इक्वल टू 80 समथिंग इंटू एक्स स्क्वायर, सो इट इज़ ए पैराबोलिक मोशन। ये तो सब हम पढ़ लिए थे, लेकिन यहाँ पे कौन सा स्टैंड में गिरेगा, कैसे निकालेंगे, वो हमारी देखने वाली बात है। चलो इस सबको मिटा देते हैं, ये छोटा सा रिकैप था। अब देखते हैं क्या होता है। ठीक है, सो अब मान लो कि इट रीचेस ऑन द nth स्टैंड। ओके, लेट इट फॉल ऑन द nth स्टैंड ऑफ द गैलरी। अब कोई भी nth स्टैंड पे, मान लो पांचवें स्टैंड पे गिर गया, पांचवें फिफ्थ स्टैंड, मान लो यहाँ पे बॉल गिरा। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कितना है, 110 प्लस 1 2 3 4। देखो यहाँ पे है ना, 110 प्लस 1 2 3 4, राइट। सो 5 लिया तो 4 मीटर ऐड हुआ, 6 लूँगा तो 5 मीटर ऐड होगा। डू यू गेट इट, सो x विल बी ऑलवेज 110 प्लस n माइनस 1, मतलब इससे एक कम अगर उस स्टैंड पे गिरा। अब 1 मीटर के बीचों बीच कहीं गिरा वो तुम ले सकते हो, लेकिन वी आर फाइंडिंग अप्रोक्सीमेट आंसर, राइट। सो x इज इक्वल टू 110 प्लस n माइनस 1, यहाँ से 110 और वहाँ से जितना नंबर स्टैंड है उससे एक कम। वैसे y देखा जाए तो क्या होगा, वर्टिकल डिस्टेंस कितना है, इतना ही है। ये y कितना है, अब देखो बैट्समैन ने जो मारा, डिस्टेंस ऑफ द बैट्समैन फ्रॉम द ग्राउंड, अब बैट्समैन ने मारा कहाँ से वो पॉइंट भी देख लो। बैट्समैन ने जो मारा ना वो खुद ही एक मीटर ऊपर है, इस पॉइंट से मारा है, वो ग्राउंड से थोड़ी बॉल को कोई मारता है छक्का, यॉर्क और बॉल को छह नहीं मार सकते। तो पता नहीं अभी कोई बैट्समैन है तो मार सकता है, लेकिन जब बैट्समैन बैट बॉल को मारता है एट दैट मोमेंट ऑल्सो द बॉल इट इज एट सम हाइट फ्रॉम द ग्राउंड, राइट। सो लेट अस एज्यूम दैट हाइट इज ऑल्सो 1 मीटर, इसीलिए मैंने लाइन यहाँ पे किया है, समझ रहे हो। तो 1 मीटर हाइट से बॉल को मारा है, ठीक है, तो यही से डिस्टेंस देखेंगे, इस लाइन से। इस लाइन से डिस्टेंस देखा जाए तो मान लो फिफ्थ पे गिरा है, तो 1 2 3 4, राइट, यहाँ से भी एक का मारा है। सिक्स्थ पे गिरेगा तो 1 2 3 4 5, मतलब ये हाइट होगा 5 मीटर। तो इफ़ इट रीचेज द फिफ्थ स्टैंड इट इज़ 4 मीटर, इफ़ इट रीचेज द सिक्स स्टैंड इट इज 5 मीटर, इफ़ इट रीचेज द nth स्टैंड द डिस्टेंस, द वर्टिकल डिस्टेंस विल बी n माइनस 1। ठीक है, तो x और y का रिलेशन हमने निकाल दिया इन टर्म्स ऑफ द nth स्टैंड ऑन विच द बॉल स्ट्राइक्स। आई होप यू अंडरस्टूड। सो देर इज नथिंग लेफ्ट, वॉट वी कैन डू, वी कैन पुट द वैल्यू हियर इन प्लेस ऑफ y, लेट इट बी y, ओके। सो इन प्लेस ऑफ x tan theta हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, देखो इतने सारे वेरिएबल्स हैं, इतने सारे ये भी वेरिएबल्स हैं, x, y है, y है, n है, तो हम करेंगे क्या, क्या कर सकते हैं। और मान लो एज्यूम द इनिशियल वेलोसिटी 35, द एंगल इज ऑल्सो गिवन, चलो u भी है,
कॉस थीटा भी निकाल सकते हैं, जी का पता है, ठीक है, एक्स का नहीं पता, वाई का नहीं पता। अब एक काम कर सकते हैं, यहाँ से वी कैन डिडक्ट दैट द एक्स इज नथिंग बट 110 प्लस वाई, है ना, एन माइनस एन वन इज वाई, सो इट इज सेम, राइट। सो वी कैन राइट एक्स एज 110 प्लस वाई। सो पुटिंग इट इन दिस इक्वेशन वी विल गेट एन इक्वेशन लाइक 110 प्लस वाई, एक्स की जगह डाल दिया, और टेन 53, ठीक है, जो कि 4/3 होता है, वो तुम्हें पता है, माइनस हाफ यू स्क्वायर नीचे, मतलब 35 का स्क्वायर, जो भी इनिशियल वेलोसिटी देगा उसका स्क्वायर, वो तो कुछ भी हो सकता है, इंटू जी, जी मतलब 10, और माइनस 10 मत लेना, क्यों, क्योंकि बाहर ऑलरेडी माइनस ले चुके हैं, तो उसके बाद एक्स स्क्वायर मतलब 110 प्लस वाई का स्क्वायर, राइट, बाई कॉस स्क्वायर थीटा, कॉस ऑफ 53 डिग्री, मतलब साइन 37, विच इज सेम एज 3/5, तो 3/5 का स्क्वायर, ठीक है। तो इन सबको मिटा दिया जाए, अब ध्यान से देखा जाए तो मेरे पास एक ही इक्वेशन है, y इज इक्वल टू 110 प्लस वाई इंटू 4/3, और ये हाफ से कट ऑफ 5, माइनस 5/35 का स्क्वायर 1225 इंटू 110 प्लस वाई का स्क्वायर, इसका स्क्वायर, और नीचे 3/5 का स्क्वायर विच इज़ 9/25, जो भी है। तो अब इस इक्वेशन को, विच इज़ अ इक्वेशन ओनली इन द वेरिएबल, सिंगल वेरिएबल इज देयर वाई, यू हैव टू सॉल्व इट, हाउ, बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, थोड़ा और सिंप्लीफाई करके इक्वेशन को लिख देता हूँ, वाई इज इक्वल टू, ये मल्टीपल हो जाए 4/3 ऐसे रहने दो, 110 प्लस वाई, यहाँ पे छोटा है इसलिए बड़ा करके लिख रहा हूँ, माइनस 5/1225 इंटू 25/9 इंटू 110 प्लस वाई स्क्वायर। सो इसको ऐसे रहने दो, ये सब कॉन्स्टेंट्स का वैल्यू निकाल दो, एलसीएम लेके उधर भेज दो, और यू विल गेट अ इक्वेशन इन दिस, ए वाई स्क्वायर प्लस बी वाई प्लस सी इज इक्वल टू 0, जो कि फिजिक्स का पार्ट नहीं, मैथमेटिक्स का पार्ट है, उसका आंसर तुम निकाल सकते हो, y इज गिवन बाई माइनस बी प्लस माइनस रूट ओवर ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला इन द वेरिएबल y। सो यहाँ से मिल जाएगा y, और अगर y मिल गया, मान लो फॉर एग्जाम्पल यू गॉट द y एज, फॉर एग्जाम्पल वी आर सेइंग, अगर तुम्हें y का वैल्यू मिला, कितना मिलेगा, अब इस क्वेश्चन के हिसाब से कितना था हमारा y, y वॉज n माइनस वन, राइट, तो अगर y मिला मान लो 5, तो n कितना हो जाएगा, y प्लस वन मतलब 6, अब इस क्वेश्चन के लिए, इस वैल्यूज के लिए y 5 ही आएगा, तुम करके देख सकते हो, y 5 आएगा, सो so y अगर 5 आया तो n आया 6, मतलब द बॉल विच द बैट्समैन स्ट्राइक्स एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 meter फ्रॉम द ग्राउंड at an angle of inclination 53 degree with an initial velocity 35 meter per second with a such a gallery a distance of 110 meter from the batsman having each step 1 meter high and 1 meter wide the ball will land on the 6th step matlab yahan pe jo aadmi honge wo ball ko pakad sakte hain ya unke paas ball girega so yes it is possible to find if a batsman hits a 6 it is possible to find on which place the ball will actually land that is how they use it in the applications and show you the trajectory of the ball the where the ball would have landed if it would have gone the whole distance right to cricket mein ye sab dekhte ho to ball kaise girta hai kaun se stand mein girta hai lekin the physics behind is as such I hope you understood if any part of this you did not understand you can always put it in the comment section and ask me I will definitely try to help you make sure to like subscribe and share it okay thank you I hope it helps you